يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وخاتم المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير صدق الله العظيم حضرات سورة الحج کی ایک آیت ہے آیت نمبر 6 جس کی تلاوت میں نے آپ کے سامنے کی ہے اور اس کا رواں ترجمہ اس طرح سے ہے یہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے اور وہی مردوں کو زندہ کرتا ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی اما بعد حضرات میں نے آپ کے سامنے جو ایک آیت تلاوت کی ہے اس میں جس طرح سے اعلان ہوا ہے کہ ایک لفظ آیا ہے اور وہ لفظ ہے الحق ذالک بان اللہ هو الحق وہ اس لیے ہے کہ اللہ ہی حق ہے اور آج ہمارا موضوع اسی ایک لفظ کے متعلق ہوگا الحق کے حوالے سے آج ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ الحق کا مطلب کیا ہے اور اس نام کے کیا تقاضے ہیں اس حوالے سے جو باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے پیش کروں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے حضرات سب سے پہلی تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالی کے اسماء حسنہ کے حوالے سے چند بنیادی باتیں ہمارے سامنے آنی چاہئیں آپ سب کو معلوم ہے کہ اللہ تعالی کا جو اپنا نام ہے جس کو اس میں علم کہا جاتا ہے وہ ہے اللہ یہ اس کا اپنا ذاتی نام ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے بے شمار نام ہیں جن کو صفاتی نام کہا جاتا ہے اور 99 نام ہم سب کو معلوم ہیں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے 99 نام جن کا ہمیں قرآن مجید میں بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی ذکر ملتا ہے ان 99 ناموں کے حوالے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان للہ 99 اسما اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں من احصاها دخل الجنہ جو ان ناموں کو یاد کرے گا ان کے تقاضے پورے کرے گا ان کے مطابق عمل کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا ان ناموں کے حوالے سے ایک بنیادی چیز ہمارے علم میں ہونی چاہیے اور وہ یہ ہے کہ یہ جو اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں ان کے متعلق جتنا ہمارا تصور واضح ہوگا اتنا ہی ہمارا تعلق اپنے رب سے قریب ہوتا جائے گا یہ بہت ہی اہم اور بنیادی بات ہے ان ناموں کے حوالے سے جتنا ہمارا تصور واضح نہیں ہوگا اتنا ہی ہمارا تعلق اپنے رب سے کمزور ہوتا جائے گا ان ناموں کے حوالے سے ہم اپنے رب کو جانتے ہیں ان ناموں کے حوالے سے ہم اپنے رب کو پہچانتے ہیں ہمیں معلوم ہے کہ رزق دینے والا اللہ ہے ہمیں کیسے معلوم ہوا کیونکہ اس کا نام ہے الرزاق اسی طرح سے ہمیں معلوم ہے گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ ہے ہمیں کیسے معلوم ہوا اس لیے معلوم ہوا کہ اللہ کا نام ہے الرحمن الرحیم الغفور الودود العفو تو جتنا ہمارا تصور ان ناموں کے حوالے سے واضح ہوتا جائے گا اتنا ہی ہمارا تعلق اپنے رب سے واضح ہوتا جائے گا اس کی ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ بات واضح طور پر سمجھ میں آ جائے کسی سے میری دوستی ہے کسی شخص سے میری دوستی ہے میری دوستی جتنی گہری ہوگی جتنی مضبوط ہوگی اتنا ہی اپنے اس دوست کی صفات سے اس کی عادات سے اس کی اچھی اور بری باتوں سے واقفیت حاصل کروں گا
और जितनी ही मेरी किसी से ताल्लुक सरसरी सा होगा उतना ही मैं उसकी सिफात से, उसकी अच्छाइयों से, उसकी बुराइयों से सरसरी सा वाकफियत हासिल करूँगा। अगर मेरी अपने दोस्त से मुलाकात नहीं भी होती, अगर कई दिन तक हमारी मुलाकात नहीं होती, अगर कई दिन तक हमारी बात नहीं भी होती, तब भी अगर कोई शख्स मुझसे पूछता है कि तुम्हारा फलां दोस्त कहाँ है, तो मैं घड़ी दे के बता सकता हूँ कि इस वक्त वो दफ्तर में होगा, अभी नहीं निकला, अभी सो गया, अभी उसके वाक का टाइम है, अभी उसके खाने का टाइम है, हालांकि मेरी मुलाकात नहीं हुई उससे। तो उसका मतलब यह है कि मेरी जितनी दोस्ती उससे गहरी होगी उतना ही मैं उसकी सिफात से, उसकी अच्छाइयों से, उसके आदात से वाकफियत हासिल करूँगा। वलिल्लाह अल-मथलुल आला, अल्लाह ताला के साथ जितना हमारा इन नामों के हवाले से जितना तसव्वुर वाज़े होता जाएगा उतना ही अपने रब से हमारा ताल्लुक मजबूत और करीब तर होता जाएगा। जो शख्स खुदकुशी करके अपनी जान देता है, हालात से तंग आकर अपनी जान दे देता है, इसका एक ही मतलब है, उसका मतलब यह है कि उसने अपने रब को नहीं जाना, वो अपने रब को नहीं पहचानता, क्योंकि उसके रब का कहना है कि उसकी रहमत से मायूस नहीं हुआ जाता। अल्लाह ताला रहमान और रहीम है, उसकी रहमत से काफिर ही मायूस हुआ करते हैं। तो उसका मतलब यह है कि उसने अपने रब को नहीं पहचाना। अल्लाह ताला के 99 नाम जिनका जिक्र हमें कुरान मजीद में और अहादीस में मिलता है, उन 99 नामों के अलावा भी अल्लाह ताला के कुछ नाम हैं जिनका जिक्र उमूमन उन 99 नामों में नहीं किया जाता। ये तमाम के तमाम उसके सिफाती नाम हैं। इन सिफाती नामों के ज़रिए से हम अपने रब को जानते हैं, अपने रब को पहचानते हैं। अब जिस नाम के हवाले से आज हमारी गुफ्तगू हो रही है वो है अल-हक। अल्लाह ताला का अस्माए हुस्ना में से एक नाम है अल-हक। कुरान मजीद में बेशुमार जगहों पर आपको ये लफ्ज़ मिलेगा, हक और अल-हक, लेकिन अल्लाह ताला का जो इस्म है अल-हक वो चंद आयात में वाज़ह तौर पर हमें मिलता है। उसकी 2-3 मिसालें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। एक तो मिसाल मैंने आपके सामने रखी है सूरह हज की आयत नंबर 6, ज़ालिका बिअन्नल्लाह हुवल हक, ये इसलिए है कि अल्लाह ही हक है। एक और मिसाल मैं आपके सामने सूरह यूनुस आयत नंबर 30 से रखना चाहता हूँ, वलौ रुद्दु इलल्लाहि मौलाहुमुल हक, सब अपने हकीकी मालिक की तरफ वापस कर दिए जाएंगे। एक और जगह पर सूरह यूनुस में ही आयत नंबर 32 में मिलता है, फ़ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक, वही है तुम्हारा मौला, तुम्हारा रब, तुम्हारा हकीकी मालिक। एक और जगह पर सूरह मोमिनून की आयत नंबर 116 में हमें मिलता है, फ़तआलल्लाहुल मलिकुल हक, बस बाला और बरतर है अल्लाह ताला मालिक हकीकी। इस तरह से और भी बहुत सारी जगहों पर हमें अल्लाह ताला का नाम अल-हक मिलता है। आज मैं आपके सामने अल्लाह ताला के नाम अल-हक के हवाले से 3 बुनियादी बातें रखना चाहता हूँ। पहली जो बात है वो ये है कि हमें मालूम होना चाहिए कि अल-हक का मतलब क्या है। सबसे पहली बात तो ये है कि हमें मालूम हो इस लफ्ज़ का मतलब क्या है, और इसी के ज़ेल में एक और बात हमारे सामने आती है और वो ये है कि अल-हक और अदल में क्या फ़र्क है। आज के इस मौजू का दूसरा जो नुक्ता है वो ये है, हक की 8 हकीकतें। आज हमें मालूम होगा कि हक की 8 हकीकतें क्या हैं। अगर उन 8 हकीकतों को हमने समझ लिया तो हक पर चलना हमारे लिए आसान हो जाएगा। और आज के इस मौजू का तीसरा और आखिरी जो नुक्ता है जो मैं आपके सामने रखूँगा वो ये है कि हक गालिब होने के लिए आया है। थोड़ा सा फ़लसफियाना मौजू है, थोड़ा सा पेचीदा भी मौजू है। मैं अपने तौर पर कोशिश करूँगा कि आसान तरीन अल्फाज में आपके सामने रखूँ, लेकिन आपसे भी गुजारिश है कि भरपूर तवज्जो से आप इन बातों को सुनेंगे, तब आपको पूरी जो है ना जो लड़ी है वो समझ में आएगी, और जहाँ आपका जहन इधर उधर हुआ वो आपको कोई बात समझ में नहीं आएगी कि क्या बात हो रही है। तो अल्लाह ताला का नाम लेकर हम इस मौजू को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो नुक्ता है वो ये है कि हक का मतलब क्या है। हजरत, किसी लफ्ज़ को समझने के लिए कि इसका मतलब क्या है 2 तरीके हैं। एक तरीका ये है कि
उस लफ्ज़ की तशरीह कर दी जाए, उसके मानी खोल खोल कर सामने रखे जाएं। दूसरा तरीका ये है कि उस लफ्ज़ का मुतज़ाद जो है, जो उलट है उसका, जो ज़िद है उस लफ्ज़ की, उसको समझा जाए कि उसका मतलब क्या है, वो कौन सा लफ्ज़ है जो इस लफ्ज़ का ज़िद है। अगर वो समझ में आ गया तो असल लफ्ज़ समझ में आ जाएगा। तो दो तरीके हुआ करते हैं अमूमन किसी भी लफ्ज़ को समझने के लिए। तो हम पहले दूसरा तरीका इख्तियार करते हैं, अलहक लफ्ज़ का ज़िद क्या है, उसका उलट क्या है। अलहक का जो उलट है वो है बातिल। और बातिल का मतलब क्या है? वो चीज़ जिसकी कोई हकीकत नहीं है, जिसकी कोई बुनियाद नहीं है। जो चीज़ बातिल है वो हक नहीं हो सकती, और जो चीज़ हक है वो बातिल नहीं हो सकती। तो हक का जो उलट है वो बातिल है। बातिल का मतलब ये है कि वो चीज़ जिसकी कोई बुनियाद नहीं, कोई हकीकत नहीं, उसकी कोई ठोस बुनियाद नहीं है, वो है बातिल। और उसका उलट है हक। हक किसको कहते हैं? हक वो चीज़ है जो अपना वजूद खुद साबित कर रही हो, जिसकी मौजूदगी की गवाही मौजूद हो, जो अपने आप को साबित करने के लिए उसे किसी बाहर के सहारे की ज़रूरत ना हो। अल्लाह ताला हक है। इस दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत जिसको हर इंसान, ख्वाह उसका ताल्लुक किसी भी मज़हब से हो, किसी भी मकतब फ़िक्र से हो, वो इस बात का इकरार करने में मजबूर है कि इस दुनिया का एक खालिक और मालिक है। उनके यहाँ जो तसव्वुर है अल्लाह ताला का या इस दुनिया के खालिक का, वो अपनी जगह पर है। लेकिन इस कायनात की सबसे बड़ी हकीकत ये है कि अल्लाह ताला हक है, अल्लाह मौजूद है। तो अल्लाह ताला की मौजूदगी हक है। अल्लाह ताला को अपनी मौजूदगी साबित करने के लिए किसी बाहर से गवाही या शाहिद की ज़रूरत नहीं है। कायनात की हर चीज़ को आप देख लें, हर चीज़ चीख चीख कर कह रही है कि मेरा एक खालिक है, मेरा एक मालिक है, मेरा एक पैदा करने वाला है। इसीलिए हमने कहा कि हक वो चीज़ है जो अपने आप को साबित करे, हक वो चीज़ है जिसकी गवाही, जिसकी मौजूदगी की गवाही के लिए बाहर से दलाइल की ज़रूरत ना हो, वो ख़ुद अपने आप को साबित कर रही है। चुनाचे अल्लाह ताला का हक है कि उसका नाम अलहक रखा जाए, क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत अगर कोई चीज़ है तो अल्लाह ताला का वजूद है। मैंने कहा थोड़ा सा फ़लसफियाना मौजू है, इसीलिए मैं आपसे तवज्जो चाहता हूँ। अल्लाह ताला मौजूद है, ये एक बड़ी हकीकत है, इसीलिए उसका नाम अलहक है। उसकी मौजूदगी में ज़र्रा बराबर शक न हो, वो अलहक है। अलहक वो चीज़ है जो इस दुनिया में मौजूद है और जो ख़ुद अपने आप को साबित कर रही हो। ये लफ्ज़ अलहक का मानी और मफहूम है। अब हमें यह मालूम होना चाहिए कि अलहक और अलअदल में क्या फ़र्क है। लेकिन उससे पहले मैं आपके सामने एक आयत रखना चाहता हूँ जिसमें हमें मालूम होता है कि इस दुनिया की सबसे बड़ी हकीकत अल्लाह ताला का वजूद है। अल्लाह ताला का इरशाद है, सूरह यूनुस की आयत नंबर 35 में आपके सामने रख रहा हूँ। कुल हल मिन शुरकाएकुम मन यहदी इलल हक, इनसे कहो तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई है जो हक की तरफ रहनुमाई करता हो। अल्लाह ताला का सवाल है, तमाम इंसानियत से सवाल है, तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई है जो हक की तरफ रहनुमाई करता है? अल्लाह ताला ने खुद ही सवाल का जवाब दिया, कुलिल्लाहु यहदी लिलहक, कहो अल्लाह ताला ही है जो हक की तरफ रहनुमाई करता है। और इसी के ज़िम्न में एक और सवाल इसी आयत में निकलता है, वो ये है, तो फिर इनसे कहो जब तुम्हारे ठहराए हुए शरीकों में कोई भी नहीं है जो हक की तरफ रहनुमाई करता हो, और अल्लाह ही है जो हक की तरफ रहनुमाई करता है, तो फिर इनसे कहो कि जो हक की तरफ रहनुमाई करता हो क्या वो इस बात का हक नहीं रखता कि उसकी पैरवी की जाए, उसकी इतबा की जाए? अल्लाह ताला ने आयत के आखिर में एक सवाल रखा है, तुम्हें क्या हो गया है, तुम कैसे फ़ैसले करते हो? अगर आपको हक की तलाश है तो हक की तरफ रहनुमाई करने वाला अलहक खुद ही मौजूद है, उसी की तरफ आपको रुजू करना पड़ेगा। हक और अदल में क्या फ़र्क है? अल्लाह ताला ने अपना नाम अलहक रखा है। अल्लाह ताला ने अपना नाम
العادل نہیں رکھا, حالانکہ عدل مطلوب ہے, عدل پر ہی زمین اور آسمان کا قیام ہے, عدل ہی کسی بھی معاشرے کے بقا اور استمرار کا ضامن ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے اپنا نام العادل نہیں رکھا بلکہ الحق رکھا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ایک بہت ہی لطیف نقطہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا نام العادل کیوں نہیں رکھا, اس نے اپنا نام الحق کیوں رکھا ہے. تو آئیے ہم معلوم کرنے کی کوشش کریں سب سے پہلے کہ عادل کا مطلب کیا ہے. لغت کی کتابوں میں اور قانون کی زبان میں عدل اس کو کہتے ہیں کہ ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا جائے. اس کے علاوہ کوئی تشریح نہیں ہے عدل کی. عدل کا مطلب یہ ہے کہ ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا جائے, میرا حق مجھے دیا جائے, وہ کم ہو یا زیادہ ہو. ہر آدمی چاہتا ہے کہ میرا حق مجھے دیا جائے, میرے ساتھ انصاف سے فیصلہ کیا جائے, عدل سے فیصلہ کیا جائے. تو عدل کا مطلب یہ ہے ہر صاحب حق کو اس کا حق دیا جائے. تو معلوم یہ ہوا کہ حق ایک بہت بڑی وسعت ہے اور عدل اس کی محض ایک شاخ ہے, ایک چیز ہے جو اس سے وابستہ ہے, اس سے نکل رہی ہے, اور اس کا نام عدل ہے. اسی لیے اللہ نے اپنا نام العادل نہیں رکھا, کیونکہ عادل تو ایک شاخ ہے الحق کی, بلکہ اس نے اپنا نام الحق رکھا ہے. اب حق کے معاملے میں لوگوں کے کیا معاملات ہیں؟ حق, یہ زمین اور آسمان کا پورا نظام حق پر قائم ہے. اس نظام میں اللہ تعالیٰ نے کسان کی خواہش کو جو ہے نا دور رکھا ہے کہ اگر زمین کا نظام لوگوں کے مزاج کے مطابق ہوتا تو ہر آدمی اپنی اپنی خواہش کے مطابق اس حق کو یا اس عادل کو نافذ کرنا چاہتا. ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھے ابھی سورج چاہیے, ایک آدمی کہتا ہے نہیں مجھے ابھی رات چاہیے, ایک آدمی کہتا ہے کہ فلاں جگہ پر بارش برسے اور وہاں کے علاوہ کسی اور جگہ پر نہ برسے, ایک آدمی کہتا ہے کہ ہوا یہاں پر آنی چاہیے وہاں پر نہیں آنی چاہیے. اب اندازہ کیجئے کہ ہر آدمی کی اپنی اپنی ایک خواہش ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے زمین اور آسمان کا انتظام حق پر قائم کیا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَلَوْ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اگر حق ان کے مطابق ان کے مرضی کے مطابق ہوتا تو زمین اور آسمان کا انتظام بگڑ جاتا. اللہ نے ان چیزوں میں کسی انسان کے ایمان اور کفر کی بنیاد پر فیصلہ نہیں کیا. ہوا سب کے لیے ہے, آکسیجن سب کے لیے ہے, روشنی سب کے لیے ہے, زندہ رہنے کے اسباب سب کے لیے ہیں, رزق سب کے لیے ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ اگر کسی انسان یا انسانوں کے حوالے اس کو کر دیتا تو زمین اور آسمان کا انتظام بگڑ جاتا. ایک بڑا لطیف نقطہ یہ بھی ہے حق کے معاملے میں لوگوں کا کیا رویہ ہے, حق کے ساتھ لوگوں کا کیا معاملہ ہے. لوگوں کا معاملہ اس طرح سے ہے, کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو معلوم ہے کہ یہ حق ہے, لیکن بہت ساری مصلحتیں ایسی ہیں کہ وہ حق کو اپنا نہیں رہے. کچھ لوگوں کو حق کی تلاش ہے, ان کو معلوم نہیں ہے کہ حق کہاں پر ہے, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو حق کو اور باطل کو دونوں کو ملا کر ایک چیز بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں کہ یہ بھی چل سکتا ہے اور یہ بھی چل سکتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی معروف دعا ہے. اب اندازہ کیجئے کہ حق کے بارے میں لوگوں کا معاملہ کیا ہے. بڑی معروف دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے اللہم ارنا الحق حقا ورزقنا اتباعہ, یا اللہ ہمیں حق حق بنا کر دکھا اور اس پر چلنا ہمارے لیے آسان کر دے. کیونکہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آدمی حق کو دیکھے, اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ جو حق کو دیکھ رہا ہے وہ اس پر عمل بھی کرے. اور اس دعا کا دوسرا حصہ ہے وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ, اور ہمیں ہم باطل باطل بنا کر دکھا, ہمیں معلوم ہو کہ یہ باطل ہے اور اس سے بچنا ہمارے لیے آسان کر دے. میں نے کہا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جو حق کی تلاش میں ہیں, ان کو نہیں معلوم کہ حق کہاں ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو معلوم ہے کہ یہ حق ہے لیکن اس کی پیروی نہیں کرتے, اس کی اتباع نہیں کرتے. بہت ساری مصلحتیں ہیں, بہت ساری مجبوریاں ایسی ہیں کہ یہ بھی چلے گا اور وہ بھی چلے گا اور اس کو بھی چلا لو اور یہ بھی وقت کی ضرورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا دیکھیے, یا اللہ سب سے پہلے تو ہمیں حق بنا کر دکھا, یہ حق ہے ہمیں نظر آنا چاہیے, حق کیا ہے, حق کہاں پر ہے, وہ ہمیں نظر آئے. اور پھر ضروری نہیں ہے
कि कोई आदमी हक को हक देख रहा हो और उस पर चल भी रहा हो। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की, वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू, हमें हक हक बना कर दिखा और उस पर चलना हमारे लिए आसान कर दे, और बातिल को बातिल बना कर दिखा, हमें मालूम होना चाहिए कि ये बातिल है, और फिर उससे बचना हमारे लिए आसान कर दे। एक और लतीफ़ नुक्ता मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ, और वो ये है कि हक पर चलना और बातिल से बचना दोनों चीज़ें अल्लाह का रिज़्क हैं। इसीलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के अल्फाज हैं, वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू, और ये रिज़्क अल्लाह से मांगना चाहिए कि हक पर चलाए और बातिल से बचाए। हजरत, हक के मामले में लोगों का मामला ये है कि लोग हक और बातिल दोनों को मिलाकर एक ऐसी चीज़ पेश करते हैं लोगों के सामने कि वक्त की ज़रूरतें हैं, ये भी चल सकता है और ये भी चल सकता है। सूरह बकरा की बड़ी मारूफ आयत है, और ये आयत नंबर 42 है, वला तलबिसुल हक बिल बातिल, लोगों हक पर बातिल का लिबादा ओढ़ कर और बातिल पर हक का लिबादा ओढ़ कर लोगों के सामने पेश न करो। ला तलबिसुल हक बिल बातिल, ये दोनों को मिलाकर एक चीज़ ना पेश करो लोगों के सामने। जो हक है वो कयामत तक हक रहेगा, और जो बातिल है वो कयामत तक बातिल रहेगा कि 2% चल सकता है, इस वक्त जो है ना ज़माने की ज़रूरत है, ऐसा कभी नहीं हो सकता। ला तलबिसुल हक बिल बातिल, मैंने आपके सामने हक की तारीफ, हक क्या है, हक किसको कहते हैं, ये इस मौजू का पहला जो नुक्ता है वो मैंने आपके सामने रखा है। अब हम दूसरे नुक्ते की तरफ आ रहे हैं, और दूसरा नुक्ता है हक की 8 हकीकतें। कबल इसके कि हम दूसरे नुक्ते की तरफ जाएं, मैं ज़रा पूछना चाहता हूं साथियों से कि अब तक की जो गुफ्तगू हुई है क्या वो समझ में आ रही है या नहीं आ रही? आ रही है, आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। हक की 8 हकीकतें हैं, ये 8 हकीकतें अगर हमारी समझ में आ जाएं, इन पर हमारा तसव्वुर वाज़ह हो जाए, इन पर हमारा यकीन पुख्ता हो जाए, तो फिर खुद हक पर चलना हमारे लिए आसान हो जाएगा। हक की 8 हकीकतें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ में हमें मिलती हैं। अगर ये 8 हकीकतें हमारे जहन में वाज़ह हो जाए, इन पर हमारा यकीन पुख्ता हो जाए, तो खुद हक पर चलना हमारे लिए आसान हो जाएगा। इस दुआ की अहमियत को देखिए कि ये वो दुआ है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ रात के आखिरी पहर में सजदे की हालत में अल्लाह से गिड़गिड़ा के किया करते थे। अब अंदाज़ा कीजिए इस दुआ की अहमियत कितनी है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ रात के आखिरी पहर में सजदे की हालत में अल्लाह से गिड़गिड़ा के किया करते थे। ये 8 हकीकतें क्या हैं? ये 8 हकीकतें हमें एक दुआ में मिलती हैं, बड़ी मारूफ दुआ है, किसी भी किताब में जो दुआओं का मजमुआ हो उसमें आपको मिल जाएंगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ है, अल्लाहुम्मा लकल हम्द अंत मलिकुस समावाती वल अर्द व मन फीहिन, या अल्लाह तू पाक है, तेरी ज़ात पाक है, तू ज़मीन और आसमान और इसमें जो कुछ भी है इन सब का बादशाह है। वलकल हम्द अंत नूरुस समावाती वल अर्द व मन फीहिन, या अल्लाह तू पाक है, तेरी ज़ात पाक है, ज़मीन और आसमान और इसमें जो कुछ भी है इन सब का तू नूर है। वलकल हम्द अंत क़य्यूमुस समावाती वल अर्द व मन फीहिन, या अल्लाह तू पाक है, तेरी ज़ात पाक है, ज़मीन और आसमान और इसमें जो कुछ भी है तो इन सब का क़य्यूम है। अब आइए हक की 8 हकीकतें। वलकल हम्द अंतल हक, या अल्लाह तू पाक है, तेरी ज़ात पाक है, तू हक है। सबसे पहली हकीकत, तू हक है। वकौलुकल हक, तेरा कहा हक है। दूसरी हकीकत, ववादुका हक, तेरा वादा हक है। वलिकाउका हक, तेरी मुलाकात हक है, तुझसे मुलाकात हक है। वलजन्नतु हक, जन्नत हक है। वन्नारु हक, जहन्नम हक है। वन्नबीयुना हक, तमाम अंबिया हक हैं। और 8वीं हकीकत है, व मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक हैं। ये हैं 8 हकीकतें।
ये वो दुआ है जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर रोज़ रात के आखिरी पहर सजदे की हालत में अल्लाह से गिड़गिड़ा के किया करते थे। या अल्लाह, तू हक है, तेरा कहा हक है, तुझसे मुलाकात हक है, अंबिया हक हैं, तेरा वादा हक है, अंबिया हक हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक है, जन्नत हक है, दोजख हक है। ये आठ हकीकतें हैं। इन आठ हकीकतों के हवाले से अगर हमारा जहन वाज़ेह हो जाए, इन पर हमारा यकीन पुख्ता हो जाए, तो खुद हक पर चलना हमारे लिए आसान हो जाएगा। इस हवाले से कौन सा यकीन हमें मतलूब है, वो कौन सा यकीन है जो हमें दरकार है, जो हमें चाहिए, उस यकीन के हवाले से एक लफ्ज़ उस यकीन के मफहूम को वाज़ह करता है, और वो लफ्ज़ है एहसान। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की मारूफ हदीस है, आपने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा एहसान क्या चीज़ है। हज़रत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एहसान ये है कि तू अल्लाह की इबादत इस तरह से करे गोया तू उसको देख रहा है। और अगर ये तसव्वुर तुम्हारे जहन में वाज़ह न हो, तो कम से कम ये होना चाहिए कि वो तुझे देख रहा है। हमने कहा कौन सा यकीन मतलूब है, एहसान वाला यकीन मतलूब है। कबल इसके कि हम इन आठ हकीकतों की तरफ आएँ, एक वाक़या मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ, और ये वाक़या है हज़रत हारिसा रदी अल्लाह ताला अन्हो का। एक सुबह को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात हज़रत हारिसा रदी अल्लाह ताला अन्हो से होती है। और जिस तरह से हम एक दूसरे से सुबह को मिलते हैं और हाल अहवाल पूछते हैं, बिल्कुल वही अंदाज़ है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हारिसा से पूछते हैं, कैफ़ असबहता या हारिसा, ए हारिसा बताओ तुम्हारी सुबह किस हाल में हुई है। बिल्कुल वही अंदाज़ है कि सुबह को मिलते ही हम एक दूसरे से हाल अहवाल पूछते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हारिसा से पूछ रहे हैं, ए हारिसा बताओ तेरी सुबह किस हाल में हुई है। अब हज़रत हारिसा का जवाब सुनिए, हमने कहा कौन सा यकीन, अब हज़रत हारिसा का जवाब सुनिए। हज़रत हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया, असबहतु मुमिनन हक्कन या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सुबह इस हाल में हुई है कि मैं वाकई हक और हकीकी मोमिन हूँ। बहुत बड़ा दावा था, ये बहुत बड़ा दावा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरी इसका नोटिस लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लिकुल्लि क़ौलिन हकीका फमा हकीकतु ईमानिक, तुमने कहा है कि मेरी सुबह इस हाल में हुई है कि मैं वाकई हक और हकीकी मोमिन हूँ। हर बात की एक दलील होनी चाहिए, हर दावे की एक दलील होनी चाहिए, बताओ तुम्हारे बात की क्या दलील है। बहुत बड़ी बात थी ये कि मैं वाकई हक और हकीकी तौर पर मोमिन हूँ, बताइए आपके इस दावे की क्या दलील है। अब सुनिए हज़रत हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क्या दलील पेश करते हैं। हज़रत हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, असबहतु वकअन्ना अर्श रब्बी बारिज़ा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सुबह इस हाल में हुई है कि मैं गोया अपने ईमान के नूर से, अपने दिल की आँख से, अपनी बसीरत से देख रहा हूँ कि अल्लाह ताला अपने अर्श पर जलवा अफरोज है। मैं अपने ईमान से देख रहा हूँ, अपने दिल की आँख से देख रहा हूँ, अपने तसव्वुर से देख रहा हूँ कि अल्लाह ताला अपने अर्श पर जलवा अफरोज है। और फिर मैं देख रहा हूँ कि अन्न अहल जन्नत फिल जन्नति यतमत्ताउन, मैं देख रहा हूँ अपने दिल की आँख से, अपने ईमान के नूर से, अपने चश्म तसव्वुर से कि अहले जन्नत जन्नत के नेमतों से सरफराज किए जा रहे हैं। और मैं देख रहा हूँ अपने दिल की आँख से, अपने ईमान के नूर से, अपने चश्म तसव्वुर से कि अहले दोज़ख दोज़ख के अज़ाबों से दोचार हो रहे हैं। ये मैं देख रहा हूँ, मेरा ईमान इस हद तक पहुँच गया है। और जब मुझे इन बातों का यकीन हो गया, فَأَسْهَرْتُ لَيْلِي وَأَغْمَأْتُ نَهَارِي, खाली दावा बातें नहीं हैं, बल्कि इन तमाम बातों पर यकीन होने के बाद मैंने अपनी रातों को जाग जाग कर गुजारा, यानी अल्लाह के सामने सजदे कर कर के गुजारा है। وَأَغْمَأْتُ نَهَارِي, और मैंने अपने दिन को प्यास की हालत में गुजारा, यानी रोज़े रख रख कर गुजारा। यह है मेरे दावे की दलील। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
Ya Harisa, arafta fa alzam. Ey Harisa, tujhe yakeen ho gaya hai. Tera iman us bayar tak pahunch gaya hai. Ab is baat par istiqamat ka muzahira karo. Dat jao, is par dunya idhar ki udhar ho jaye. Hame kaun sa yakeen matloob hai? Hame Hazrat Harisa radhiyallahu ta'ala anhu ka yakeen matloob hai. ये जो आठ हकीकतें मैंने आपके सामने रखी हैं, इस पर उस तरह का यकीन मतलूब है जिस तरह का यकीन हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हमारे सामने रखा। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कहना है, हमारा ईमान इस हद तक पहुंच गया है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लाई हुई बातों पर, कुरान मजीद पर हमारा ईमान इतना पुख्ता हो गया है कि अगर आसमान फट जाए और अल्लाह ताला हमें अपनी आँखों से नज़र आए और फरिश्तों को हम आसमान से उतरते हुए अपने सर की आँखों से देखें, तो ये तमाम चीज़ें हमारे ईमान में इजाफा नहीं कर सकती, क्योंकि हमें इतना यकीन है इन बातों पर कि अगर हम आँखों से भी देख लें तब भी हमारे ईमान में इजाफा नहीं होगा। हमें कौन सा यकीन मतलूब है? वो यकीन मतलूब है जो हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पेश किया था। एक दफ़ा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा इकराम के साथ तशरीफ़ फरमा थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन सवाल किए, वो तीन सवाल मैं आपके सामने रखता हूँ। हमने कहा हक की आठ हकीकतें हैं और उन आठ हकीकतों पर कौन सा ईमान, कौन सा यकीन मतलूब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, तुम में से कौन है जिसने जन्नत को देखा है? बज़ाहिर बड़ा अजीब सवाल मालूम होता है, ज़ाहिर है किसी इंसान ने नहीं देखा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवाल पूछ रहे हैं, तुम में से कौन है जिसने जन्नत को देखा है? किसी ने जवाब नहीं दिया। एक नौजवान सहाबी हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे हैं। वो खड़े होते हैं और जवाब देते हैं, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बड़ा अजीब माहौल था उस वक्त, बड़ी अजीब कैफियत पैदा हो गई थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सवाल क्या है, तुम में से किसने जन्नत को देखा है? किसी ने जवाब नहीं दिया। बड़े बुजुर्ग सहाबा बैठे हुए हैं, लेकिन एक नौजवान खड़े होते हैं और कहते हैं, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो उनके वालिद हैं, वो इस महफिल में मौजूद हैं। वो कहते हैं, मैंने गुस्से से अपने बेटे को देखा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या सवाल पूछ रहे हैं? बड़े बुजुर्ग सहाबा बैठे हैं, किसी ने जवाब नहीं दिया, इस बच्चे को क्या हो गया है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरा सवाल किया, तुम में से कौन है जिसने जन्नत का पानी पिया है? ज़ाहिर है किसी ने नहीं पिया, इसलिए किसी ने जवाब नहीं दिया। लेकिन हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए और उन्होंने अर्ज़ की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने पानी पिया है। हज़रत उमर, उनके वालिद मौजूद हैं, वो कहते हैं, ये रिवायत में मौजूद हैं ये अल्फाज, मेरा जी चाह रहा था कि मैं थप्पड़ मारूं, क्या हो गया है? रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीसरा सवाल किया, तुम में से कौन है जिसने जन्नत का फल खाया है? किसी ने जवाब नहीं दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े हुए और अर्ज़ किया, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके वालिद कहते हैं, मेरा जी चाह रहा था मैं उस महफिल से उठ के चला जाऊं, मेरे बेटे ने आज मुझे रुसवा कर दिया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन सवाल पूछे, तुम में से कौन है जिसने जन्नत को देखा है? तुम में से कौन है जिसने जन्नत का पानी पिया है? तुम में से कौन है जिसने जन्नत का फल खाया है? किसी ने जवाब नहीं दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जवाब दिया। हमने कहा हक की आठ हकीकतें हैं और उन आठ हकीकतों पर कौन सा ईमान मतलूब है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला उठो और बताओ कैसे। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े होते हैं, अर्ज़ करते हैं, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने जन्नत को देखा है? मुझे इतना यकीन है आपकी बात पर, गोया मैंने अपनी आँखों से देखा है। आपने जन्नत का पानी पिया है? मुझे इतना यकीन है आपकी बात पर, गोया मैंने पिया है। आपने जन्नत का फल खाया है? उसकी मिठास मैं अपने हल्क में महसूस कर रहा हूँ। अगर मैं अपनी आँखों से देखता, अगर मैं खुद पानी पीता, अगर मैं खुद फल खाता, इतना यकीन नहीं होता जितना आपकी बात पर यकीन है। अब अंदाज़ा कीजिए। हमने कहा हक की आठ हकीकतें हैं, उन पर मुख्तसरन मैं आपके सामने रोशनी डालता हूँ।
सबसे पहली हकीकत है अंतल हक, तू हक है, अल्लाह ताला का वजूद हक है। उसके वजूद का एतराफ आज तमाम इंसानियत कर रही है कि उसके वजूद से इनकार करने का मतलब यह है कि पूरे निज़ाम को दरहम बरहम कर देना। ये पूरी कायनात किस तरह से चल रही है, लाजमन इसका एक खालिक, एक मालिक, एक निज़ाम चलाने वाला होना चाहिए अल्लाह ताला का वजूद। अल्लाह ताला का इरशाद है, अलम तरा अन्नल्लाह युलुजुल लैल फिन नहार व युलुजुन नहार फिन लैल, क्या तुम देखते नहीं हो कि अल्लाह ही है जो रात को दिन पर और दिन को रात पर फेरता है। इतनी बड़ी आयत है तुम्हारे सामने, कितनी बड़ी निशानी है, कौन है इसके पीछे, सिर्फ इस एक निज़ाम को चलाने वाला कौन है। अगर अल्लाह ताला तुम पर हमेशा दिन मुसल्लत कर दे या अल्लाह ताला तुम पर हमेशा रात गालिब कर दे, कौन हस्ती है जिसकी तरफ तुम जाओगे, कौन हस्ती है जिसे तुम रुजू करोगे ताकि तुम्हारे लिए दिन और रात को ले आए। हजरत, जब इंसान मौत को अपनी आँखों से देखता है तो काफिर भी पुकार उठता है, इस वक्त कोई भी नहीं है बचाने वाला सिर्फ अल्लाह ताला के। अल्लाह ताला का वजूद ये सबसे बड़ी हकीकत है और सबसे पहली आठ हकीकतों में सबसे पहली हकीकत। दूसरी हकीकत वक़ौलुकल हक, तेरा कहा हक है। अल्लाह ताला के जो भी इरशादात हैं वो सब हक पर मबनी है क्योंकि वो खुद हक है, उससे निकलने वाली हर चीज़ हक होनी चाहिए। अल्लाह ताला का इरशाद है वल्लाहु यकूलुल हक, अल्लाह ताला हक बात ही कहता है क्योंकि उससे बातिल का सुदूर हो ही नहीं सकता क्योंकि वो खुद हक है। तीसरी हकीकत है ववादुका हक, तेरे वादे हक हैं। जो अल्लाह ने वादे इंसानों के साथ किए हैं वो सब के सब हक पर मबनी है। हकीकत ये है कि इनमें से हर एक चीज़ एक अलग मौजू है जिस पर पूरी तफसील से रोशनी डालनी चाहिए, लेकिन ज़ाहिर है कि इतने मुख्तसर से वक्त में इन तमाम चीज़ों का इतनी गहराई से मुताला नहीं हो सकता। लेकिन ये जो तीसरी हकीकत है अल्लाह का वादा हक है, इस पर मैं थोड़ी सी रोशनी डालना चाहता हूँ। अल्लाह ने इंसानों के साथ जो वादे किए हैं वो सब के सब हक हैं। सिर्फ आखिरत के हवाले से वादे हक नहीं हैं बल्कि इस दुनिया में भी जो इंसानों के साथ उसने वादे किए हैं वो सब के सब हक हैं क्योंकि वो खुद हक है। इस हवाले से चंद बातें मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। अल्लाह ताला का इरशाद है कि तुम्हारा रिज्क मेरे जिम्मे है, ये अल्लाह का वादा है। वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, आसमानों में तुम्हारा रिज्क मौजूद है, लिख दिया गया है, इसका तुमसे वादा किया जा रहा है। मैं वादा कर रहा हूँ तुमसे, तुम्हारा रिज्क हमारे पास है, हमारे हाथों में, हम देने वाले हैं। अल्लाह ताला का ये इरशाद सूरह ज़ारियात की दो आयतों में है और इसके पीछे एक बड़ा बहुत ही लतीफ़ कहानी है, वो भी चाहता हूँ कि आपके सामने रखूँ। अल्लाह ताला का इरशाद है वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, तुम्हारा रिज्क आसमानों में है, इसका तुमसे वादा किया गया है। और आयत का दूसरा हिस्सा है फवरब्बिस समाई वल अर्द इन्नहु लहक्कुम मिस्लमा अन्नकुम तंतिकून, अल्लाह ने खुद अपने ज़ात की कसम खाई है तुम्हारा रिज्क आसमानों में लिख दिया गया है, इसे तुमसे वादा किया जाता है। कसम है ज़मीन और आसमानों के रब की, अल्लाह ताला खुद कसम खा रहा है, कसम है ज़मीन और आसमानों के रब की, ये बात उसी तरह से हक है जिस तरह से तुम बोलते हो। ये आयत दो हिस्सों में नाजिल हुई थी। पहला हिस्सा जब नाजिल हुआ था सिर्फ एक आयत पर था वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, तुम्हारा रिज्क आसमानों में है, इसका तुमसे वादा किया गया है। एक अहराबी आया मदीना में, उसको ये आयत मिली, वो आयत लेकर चला गया। कुछ अरसे के बाद जब दोबारा आया तो आयत का दूसरा हिस्सा नाजिल हो गया था और उसमें कसम है, अल्लाह ने कसम खाई है अपने ज़ात की फवरब्बिस समाई वल अर्द। तो एराबी ने जब सुना तो रो पड़ा। एराबी ने सहाबा किराम से कहा तुम लोगों ने क्या कहा है, तुम लोगों ने क्या किया है कि अल्लाह ताला को अपनी बात बावर कराने के लिए कसम खानी पड़ी। हमें तो पहले से यकीन था कि हमारा रिज्क अल्लाह के हाथ में है। अंदाज़ा कीजिए आप, अल्लाह को कसम खानी पड़ी, कसम है ज़मीन और आसमानों के रब की, ये बात हक है जिस तरह से तुम बोल रहे हो, तुम्हारा रिज्क आसमानों में लिख दिया गया है। इस हवाले से एक और बात, इसी दुनिया के हवाले से अल्लाह ताला के वादे, इसी दुनिया के हवाले से मैं आपके सामने एक लतीफ़ कहानी रखना चाहता हूँ। बड़ी मारूफ कहानी है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस साल पैदा होते हैं जिस साल फिरौन बच्चों को ज़बह करता है, और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की माँ हज़रत मूसा को बचा बचा के रखती हैं
یہاں تک کہ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پھر بچے کی جان کو خطرہ پیدا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کی والدہ کو وحی کی, انرضعیہ, اس بچے کو دودھ پلاؤ, اس بچے کو دودھ پلاؤ. ولا تخافی ولا تحزنی, نہ ڈرو نہ غم کرو, جب تمہیں خطرہ محسوس ہو بچے کو پانی میں بہا دو. یہ بڑا بہت بڑا امتحان تھا کسی ماں کے لیے کہ ماں کو جب خطرہ محسوس کرتی ہے تو سینے سے لگا لیتی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا حکم ہے خطرہ محسوس کرو پانی میں بہا دو. اور پھر وہ لمحہ آ جاتا ہے جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں بچے کو پانی میں بہا دیتی ہے, اور پھر وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے بچہ کہاں جا رہا ہے. زمینی حقائق, ہم کہتے ہیں نا زمینی حقائق, ایک زمینی حقائق, ان پر بڑا یقین ہے ہمارا کہ زمینی حقیقت تو یہ ہے. زمینی حقیقت کیا تھی, بچہ کس طرف جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے, اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ, ہمارا وعدہ ہے تم سے بچے کو پانی میں بہا دو, نہ ڈرو نہ غم کرو, ہم واپس کریں گے, یہ ہمارا وعدہ ہے. اِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ, ہم واپس کریں گے اس بچے کو. اور پھر زمینی حقیقت دیکھ رہی ہے, زمینی حقیقت کا مشاہدہ ہے کہ بچہ کہاں جا رہا ہے, جس کے خطرے سے بچے کو چھپائے رکھا تھا, جس کے خطرے سے بچے کو جو ہے نا پانی میں بہایا تھا, اسی کے گھر میں جا رہا ہے. زمینی حقیقت, لیکن ایک آسمانی حقیقت بھی ہے. ہم کہتے ہیں نا زمینی حقیقت, ایک آسمانی حقیقت ہے. آسمانی حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کو اپنی ماں کی طرف واپس کیا, اور واپس کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو اس پوری مختصر سی کہانی پر جو تبصرہ کیا ہے وہ یہ ہے, ثم رددناہ الی امہ, اس کے بعد ہم نے بچے کو اپنی ماں کے پاس واپس کیا, کئی تقر عینہا ولا تحزن, تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غم نہ کرے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے, ولکی تعلم ان وعد اللہ حق, ہم نے وعدہ کیا تھا واپس کرنے کا, لو ہم واپس کر رہے ہیں تاکہ تمہیں یقین ہو جائے کہ اللہ کا جو وعدہ تھا وہ وعدہ سچا ہے, وہ وعدہ پورا ہو کر رہے گا. یہ دیکھیے دنیا میں بھی ہم نے مشاہدہ کیا ہے اس کا, اللہ کے وعدے, اللہ نے جو ہم سے وعدے کیے ہیں. ایک اور وعدہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے کیا ہے, وعد اللہ الذین آمنوا, آیت کا ابتدا ہی اللہ کے وعدے سے ہوتی ہے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے تم میں سے ان لوگوں کے ساتھ جو ایمان لے آئے اور نیک عمل کریں. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, وہ انہیں زمین میں خلیفہ بنائے گا. اس زمین کی خلافت اہل ایمان کے لیے لکھ دی ہے, یہ اللہ کا وعدہ ہے, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہا تاریخ میں, بارہا ایسا ہوا ہے. کم استخلف الذین من قبلہم, جس طرح سے تم سے پہلے لوگوں کو وہ خلیفہ بنا چکا ہے. میں نے کہا ہر ایک بات پورا ایک موضوع ہے جس پر بھرپور طریقے سے روشنی ڈالنی چاہیے, لیکن ظاہر ہے کہ ہمارے پاس وقت کی کمی ہے. چوتھی حقیقت, اللہ سے ملاقات حق ہے. اللہ تعالیٰ نے ہم میں سے ہر آدمی سے وعدہ کیا ہے کہ ایک دن تم اس دنیا سے مر جاؤ گے, اٹھ جاؤ گے, ختم ہو جاؤ گے, اور ایک نہ ایک دن تمہیں میرے سامنے پیش ہونا ہے, اور میں تم سے پوچھوں گا کہ تم نے دنیا میں کیا کیا تھا. اور جب انسان اللہ کے سامنے پیش ہوگا تو اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا, وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَىٰ رَبِّهِمْ, تم دیکھو گے اس وقت جب یہ لوگ اپنے رب کے سامنے پیش ہوں گے. ہر آدمی فردن فردن اللہ کے سامنے پیش ہوگا, اور اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا, میں نے نہیں کہا تھا تمہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے ایک دن, میں نے تم سے کہا تھا نا جو کچھ بھی کرنا ہے دنیا میں کرو, تمہاری مرضی ہے, لیکن ایک دن تم میرے سامنے آؤ گے. اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا, الیس ھذا بالحق, میں نے تم سے کہا تھا تم آؤ گے ادھر میرے سامنے, کیا یہ حق نہیں ہے؟ اب دیکھو اپنی آنکھوں سے تم آ گئے یا نہیں آئے. الیس ھذا بالحق, کیا یہ حق نہیں تھا؟ اللہ سے ملاقات یہ ایک حق ہے جس سے انکار کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, ذالکم الیوم الحق, قیامت کے دن کو اللہ نے حق کا نام دیا ہے, وہ دن حق ہے, ہو کر رہے گا, آ کر رہے گا. اس حوالے سے پانچویں حقیقت میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں, اور پانچویں اور چھٹی حقیقت ہے کہ جنت اور دوزخ دونوں حق ہیں. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو جنت کا وعدہ کیا ہے, اور اہل کفر کو جہنم میں ڈالنے کا وعدہ کیا ہے. جب اہل جنت جنت میں داخل ہو جائیں گے اور اہل دوزخ دوزخ میں چلے جائیں گے,
तो अहले जन्नत को मालूम नहीं होगा कि अहले दोज़ख के साथ क्या हो रहा है, अहले दोज़ख को भी नहीं मालूम होगा कि जन्नत वालों के साथ क्या पेश आ रहा है। जन्नत वाले कहेंगे, अल्लाह ने जो हमसे वादे किए थे कि जन्नत में मैं तुम्हें ये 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 चीज़ें दूंगा, वो सब हम अपनी आँखों से देख रहे हैं। अब अल्लाह ने जो वादे जहन्नम वालों के साथ किए थे, तुम इनकार करोगे तुम्हें ये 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 सजाएं दूंगा, क्या वो वादे भी सच्चे थे या नहीं थे? बताया जाता है कि जन्नत में एक ऐसी गैलरी है जिसमें खड़े होकर हर इंसान जो है ना, जो जन्नती हैं वो दोज़खियों को देखेंगे, उनका अजाब भी देखेंगे। बल्कि यहाँ तक बताया जाता है कि जिस शख्स को जन्नत में दाखिल किया जा रहा होगा, दाखिल होने से पहले उसे उसका मकाम जहन्नम में दिखा दिया जाता है कि देखो अगर तुम इनकार करते ये तुम्हारा मकाम होता। और जिस शख्स को जहन्नम में डाला जाता है उसे बताया जाता है कि देखो अगर तुम ईमान लाते ये तुम्हारा मकाम होता जन्नत में। तो उस गैलरी में वो लोग जाएंगे और फिर एक ऐसा सिस्टम होगा कि पता नहीं कितनी दूरी की मसाफत है जन्नत और दोज़ख के दरमियान, लेकिन वो एक दूसरे की बात को सुन सकते हैं। तो अहले जन्नत अहले दोज़खियों को पुकार कर कहेंगे, वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नार, सूरह आराफ की आयत नंबर 44 है। वनादा अस्हाबुल जन्नति अस्हाबन नार, अहले जन्नत अहले दोज़ख को पुकार कर कहेंगे, अन कद वजदना मा वादना रब्बुना हक्का, ए दोज़खियों अल्लाह ने जो वादे हमसे किए थे कि तुम्हें जन्नत में नहरें दूंगा, तुम्हें बागात दूंगा, तुम्हें हूर दूंगा, तुम्हें कसूर दूंगा, ये सब कुछ हम अपनी आँखों से देख रहे हैं। फहल वजद तुम मा वादकुम रब्बुकुम हक्का, अल्लाह ने तुमसे जो वादे किए थे कि जहन्नम में मैं तुम्हें ये सजाएं दूंगा, क्या वो वादे भी पूरे हुए या नहीं हुए? तो वो लोग कहेंगे वादे पूरे हुए, क्योंकि इनकार की तो अब कोई गुंजाइश ही नहीं रही ना, अब अपनी आँखों से मुशाहिदा हो रहा है। सातवीं हकीकत है, तमाम अंबिया हक हैं, अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया को हक के साथ मबऊस किया है। और फिर आठवीं हकीकत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत भी हक है। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्ना अरसलनाका बिलहक, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपको हक के साथ भेजा है, हक के साथ मबऊस फरमाया है। ये हैं आठ हकीकतें जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ में हमें मिलती हैं। इस पर पुख्ता यकीन हमें होना चाहिए, इन आठ हकीकतों पर मुकम्मल यकीन, मुकम्मल ईमान होना चाहिए। और जब आप इन आठ हकीकतों पर यकीन कर लें, जब आप इन आठ हकीकतों के मुतालिक अपने पूरी तरह से इत्मीनान कर लें, तो फिर एक और हकीकत की तलाश में निकलें कि जब अल्लाह ताला हक है, उसका कहा हक है, उसका वादा हक है, उससे मुलाकात हक है, उसकी जन्नत हक है, उसकी जहन्नम हक है, उसके अंबिया हक हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक हैं, तो फिर आप इस हकीकत की तलाश में निकलें, अल्लाह ताला ने मुझे क्यों पैदा किया है, मुझे पैदा करने का क्या मकसद था? ये नामुमकिन सी बात है कि जो हमारा खालिक और मालिक है, जिसकी जिससे मुतालिक तमाम चीज़ें हक हैं, वो हमें ऐसे ही बातिल पैदा कर दे, किसी मकसद के लिए पैदा न करें। अल्लाह ताला का इरशाद है, अफ़ा हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा व अन्नकुम इलैना ला तुरजाऊन, क्या तुमने ये समझ रखा है कि हमने तुम्हें यूं ही खेल तमाशे के तौर पर पैदा किया है, फजूल पैदा किया है, तुम्हें हमें हमारी तरफ वापस नहीं आना? अल्लाह ताला ने इंसान को बहैसियत खलीफा इस ज़मीन में पैदा किया है, और खलीफा का क्या काम है? खलीफा का काम अल्लाह ताला की नियाबत है, वो इस दुनिया में रहकर अल्लाह की ज़मीन पर अल्लाह का कानून नाफिज करे, यह है खलीफा का काम, बुनियादी काम। इससे इसकी तशरीह वैसे तो बहुत वसी है, लेकिन जो है ना वक्त के हिसाब से मुख्तसरन ये है कि इस ज़मीन में अल्लाह के कानून को नाफिज करना, यह है खलीफा का काम। हजरत, अब आखिरी जो चीज़ है वो ये है कि हक गालिब होने के लिए आया है। आज के इस मौजू के तीन उन्वानात थे, हक की तारीफ़ क्या है, हक की आठ हकीकत, और आखिरी जो चीज़ है वो ये है कि हक गालिब होने के लिए आया है। अब हक के गलबे के लिए
एक बात हमें मालूम होनी चाहिए और वो बात ये है कि ये दीन दीन हक है और हक कभी मगलूब नहीं होता, ये हमेशा गालिब होने के लिए आया है। हक का तकाजा ये है कि उसे गालिब किया जाए, हक का हक ये है कि उसे गालिब किया जाए, उसके लिए कोशिश की जाए, उसके लिए जद्दोजहद की जाए। हक कभी मगलूब नहीं होता, अल्लाह ताला का इरशाद है। एक तमसील जो हमें सूरह रअद आयत नंबर 17 में मिलती है, यह ऐसी तमसील है कि हक और बातिल के फ़र्क को वाज़ह करके रख देती है। आज हम देख रहे हैं कि जिन लोगों के पास हक है वो दुनिया में सबसे जो है ना जलील तरीन और पस्त तरीन और पिटे हुए और लुटे हुए वही मारे जा रहे हैं, वही कत्ल हो रहे हैं, और जो बातिल पर हैं वो बढ़ रहे हैं, फूल रहे हैं, तरक्की कर रहे हैं, ताकतवर हो रहे हैं, और जो अहले हक हैं वो कमज़ोर हो रहे हैं, दब रहे हैं, पिस रहे हैं। ये हमारी आँखों का मुशाहिदा है। तो हम उमूमन ये कहते हैं कि अहले हक करें तो क्या करें, ना हमारे पास टेक्नोलॉजी है, ना हमारे पास तालीम है, ना हमारे पास कुछ है, हम किस तरह से हक को गालिब कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने एक तमसील के तौर पर हक और बातिल के फ़र्क को वाज़ह किया है। सूरह रअद की आयत नंबर 17 है, अल्लाह ताला का इरशाद है, अनज़ल मिनस्समाई माअ, अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया, फसालत औदियतुम बिकदरिहा, अनज़ल मिनस्समाई माअ, अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया, फसालत औदियतुम बिकदरिहा, हर नदी नाला अपने अपने ज़र्फ़ के मुताबिक उस पानी को लेकर चला। ये एक तमसील है, एक मंज़र आपके सामने आ रहा है, हक और बातिल की मिसाल है। अल्लाह ने आसमान से पानी बरसाया, हर नदी नाला अपने अपने ज़र्फ़ के मुताबिक इस पानी को लेकर चला, फहतमल सैलु ज़बदन राबिया, और जब पानी जमा हुआ बहुत बड़ी कसरत में तादाद में तो उसके साथ भी झाग भी उठती है, फिर और फिर ये झाग इतनी बढ़ जाती है, फूल जाती है कि असल पानी इंसान को नज़र नहीं आता, वो झाग ही झाग नज़र आ रही है। अल्लाह ताला ने हक को उस पानी से तशबीह दी है और बातिल को झाग बताया है। इंसान देख रहा है अपनी आँखों से कि झाग इतनी बड़ी है, फैल रही है, फूल रही है, ये बातिल है, ताकतवर हो रहा है, जोरावर हो रहा है, और जो हक है बेचारा वो नीचे दबा हुआ है, पिसा हुआ है, किसी को नज़र भी नहीं आता। अल्लाह ताला का इरशाद है, कदालिक यद्रिबुल्लाहुल हक वल बातिल, कदालिक यद्रिबुल्लाहुल हक वल बातिल, इसी तरह से अल्लाह ताला हक और बातिल की मिसाल खोल कर रख देता है। फअम्मा ज़बद फयधबु जुफा, ये जो झाग तुम्हें नज़र आ रहा है, जो फैल रहा है, फूल रहा है, ताकतवर हो रहा है, थोड़ी देर के बाद ये जो है ना झाग गायब हो जाएगा, थोड़ी देर इंतज़ार करो, ये झाग जो है ना ख़त्म हो जाएगा। वह अम्मा मायम फ़ाउन्नास फ़यम कुतुफ़िल अर्द, और जो चीज़ ज़मीन में रह जाएगी वो इंसानों के लिए नाफ़े चीज़ ही होती है। यह है हक और बातिल की मिसाल। हक गालिब होने के लिए आया है, ये कभी मगलूब नहीं होता, लेकिन हक को गालिब करने की कोशिशें करना ये वो फरीज़ा है जो इस उम्मत पर आयद किया गया है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिर ज़मा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी नहीं आएगा, इसीलिए इस उम्मत को वो काम दिया गया है जो अंबिया के करने का काम है, इस दीन को गालिब करना। ये दीन कयामत तक के लिए है, कोई नया दीन नहीं आएगा, कोई नई किताब नहीं आएगी। इस उम्मत का फ़र्ज मनसबी है, अवलीन तरीन फ़र्ज है कि वो उस मिशन को लेकर आगे बढ़े जिस मिशन की तकमील के लिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए थे। 1400 साल तारीख में आप देखें, उम्मत की जो इस वक्त पस्ती है वो कभी भी तारीख में नहीं हुई थी। मुख्तलिफ तारीख के मुख्तलिफ अदवार में उम्मत पर हमले होते रहे, कभी तातारियों की सूरत में, कभी मुख्तलिफ सूरत में, लेकिन हमेशा उम्मत गालिब रही है। ये खिलाफत उस्मानिया के बाद से लेकर अब तक इस उम्मत के जो है ना ये हालत पहुंची है, वरना तारीख में कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि ये उम्मत मगलूब रही हो। ये सिर्फ इस वजह से है कि हम अपने दीन से दूर हो गए हैं, इस कुरान से दूर हो गए हैं जो हमारी हिदायत और रहनुमाई और हमारी ताकत और कुव्वत का सर चश्मा है। तो ज़रूरत इस बात की है कि इस किताब को समझा जाए, इस पर गौर किया जाए, इस पर तदब्बुर किया जाए, इस पर अमल किया जाए,
और फिर अल्लाह ताला ने इस किताब को सिर्फ इसलिए नाजिल नहीं किया कि इसको मस्जिदों में रखा जाए और सिर्फ इसको चूमा जाए, उसकी तिलावत की जाए, बल्कि ये दस्तूर हयात है। इस किताब को इस ज़मीन पर नाफिज करना है, ये हक है और हक गालिब होने के लिए आया है। इसमें हमारी कितनी कोशिशें होती हैं, अल्लाह ताला का और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ये दीन गालिब होकर रहेगा। हम सब के लिए ये सवाल है कि ये दीन हमारी कितनी कोशिशों से गालिब होता है, इस दीन के गलबे के लिए हमारी अपनी कितनी कोशिशें हैं। अगर हम कोशिश करेंगे तो हमें इस दीन के गलबे की जदोजहद करने वालों में शुमार किया जाएगा और आखिरत में हमारे लिए बेशुमार इनामात होंगे। अगर हम इस जद्दोजहद में शामिल नहीं होंगे तो उसका मतलब ये नहीं है कि ये दीन यहीं पर रुक जाएगा, बल्कि इस दीन को गालिब होना है। अल्लाह ताला कुछ और लोग पैदा करेगा, वो इस दीन को लेकर चलेंगे, वो इसको गालिब करेंगे। तातारियों की तारीख हमारे सामने है, वही तातारी जो उम्मत पर कहर बनकर आए थे, जिन्होंने बगदाद को रौंद डाला था जब उम्मत ने अपना फ़र्ज मनसबी छोड़ दिया। उस ज़माने की बात कर रहा हूँ जब उस वक्त की उम्मत ने अपना काम छोड़ दिया, इस कुरान को अपना रहबर और रहनुमा मानने से जो है ना पीछे रह गए, तो अल्लाह ताला ने कौन सी कौम उठाई थी इस दीन को गालिब करने के लिए? वही तातारी दोबारा जो मुसलमानों पर कहर बनकर आए थे, अल्लाह ताला ने उनमें से लोगों को खड़ा किया जो इस दीन को गालिब करने की जद्दोजहद में शामिल हो गए थे। ये तारीख में बारहा होता रहा है और कोई बाइद नहीं है कि हमारे सामने भी इस तरह का कोई मंजर पेश आ जाए। हमने कहा कि हक गालिब होने के लिए आया है, हक भी मगलूब नहीं होता। जिस दिन हक ज़मीन से उठ जाएगा उस दिन कयामत हो जाएगी, वो इस दुनिया का आखिरी दिन होगा, क्योंकि हक हमेशा के लिए आया है, हमेशा इस ज़मीन पर मौजूद रहेगा। जिस दिन इस ज़मीन से हक उठा लिया गया उसी दिन इस दुनिया का आखिरी दिन होगा। आपके सामने मैंने अल-हक जो अल्लाह ताला का नाम है उस हवाले से अपनी गुफ्तगू को तीन हिस्सों में तकसीम किया था। पहले हिस्से में आपके सामने हक की तारीफ बयान की गई, हक का मतलब बयान किया गया और हक और अदल में फ़र्क क्या है उसको वाज़ह किया गया, और फिर हक की आठ हकीकतें जो हमें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ में मिलती हैं उसकी उस पर रोशनी डाली गई, और फिर आखिर में हक गालिब होने के लिए आया है, ये कभी मगलूब नहीं होता, इस हवाले से बात की गई। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें हक हक बनाकर दिखाए और उस पर चलना हमारे लिए आसान कर दे, और बातिल को बातिल बना कर दिखाए और उससे इज्तनाब करना हमारे लिए आसान कर दे। हादा वमा अलैना इल्लल बलाग। اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما تحب وترضى اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا مبتلا الا عافيته اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون اللهم اشف مريضنا يا رب العالمين اللهم ابرئه يا ارحم الراحمين وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين।